9 इज अ वेरी सीक्रेट नंबर। 9 हम्म। नंबर वाले जितना ह्यूमैनिटी का काम करेंगे, जितना गिविंग होंगे, उतना ज्यादा वो खुश रहेंगे। एग्रेशन ओके। बहुत बढ़ा देता है नंबर 9, अगर आपका बहुत ज्यादा आ गया फोन नंबर में या आपके डेट ऑफ बर्थ में भी आ रहा है। 9 नंबर वालों का सिर्फ ऐसे होगा, गुस्सा बहुत ज्यादा आता है उनको, लेकिन जितना तेजी से आता है उतनी तेजी से हो जाता है। बट गुस्से में कई बार क्या होता है कि वो ऐसे हार्मफुल वर्ड्स बोल जाते हैं कि रिलेशंस कई बार गड़बड़ कर लेते हैं। बट जब देते ओके। हैं किसी को तो अपनी जान भी निकाल कर दे देंगे।